बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट नुमान अली और आप देख रहे हैं डॉक्टर नुमान अली हमज़ा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कल मुझे एक दोस्त ने पूछा था, कुछ दिन पहले वैसे उसने पूछा था कि उसकी एक कट्टी है, उसको खांसी का मसला आ रहा है, तो उसे क्या हल करना चाहिए। तो मैंने उसको बता दिया सलाइन लेक्चरी आप इस्तेमाल करवाएं, उससे इंशाल्लाह आपका जानवर ठीक हो जाएगा। तो उसने साथ में मुझसे पूछा कि कोई और इंजेक्शन वगैरह या कोई और देसी हल वो भी आप बता दें। तो साथ में उन्होंने ये भी पूछा कि ये मसला बनता क्यों है। बहुत कम लोग होते हैं जो इस साइड पे जाते हैं कि प्रिकॉशंस यानी एहतियातों की तरफ उनका ध्यान जाए कि इस मसले के आने से ही जानवर को बचाया जाए, जानवर जो है उसमें ये मसला आए ही ना। तो बहुत अच्छी बात है, उस भाई ने पूछा तो मैंने सोचा कि यार आप लोगों के साथ भी ये बात जो है वो शेयर कर देते हैं कि खांसी का मसला जो है ख़ास करके सर्दी के मौसम में वो जानवरों में आता क्यों है, और अगर आ जाता है तो उससे हमें बचना किस तरीके से है, देसी क्या हल हैं उसके, या मेडिकेशन जो है वो क्या है। तो दोस्तों चलते हैं, बगैर वक्त ज़ाया के चलते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल डॉक्टर नुमान अली हमज़ा को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बने बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो या कोई भी अपडेट जो है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर पर तो मैं आपको ये बता दूं कि मैंने कुछ दिन पहले नमोनिया और अमोनिया से रिलेटेड एक वीडियो बनाई थी। अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो काइंडली एक दफ़ा जाकर उसको देख लें। उसमें भी आपको ये पता चल जाता है कि सर्दियों के दिनों में ख़ास करके जो बकरे हैं उनमें खांसी का मसला इतना ज़्यादा अगर आता है तो उसकी वजह क्या होती है। ये सिर्फ और सिर्फ बकरों में नहीं होता, बड़े जानवरों में भी हो जाता है। बेसिकली दोस्तों जो सर्दियों के दिनों में अमोनिया गैस होती है, जानवर के पेशाब से खारिज होती है, वो जानवर के जो सांस की नाली है वहाँ पर जाकर चुभन पैदा करती है, जिसकी वजह से जानवर जो है उसको नमूनिया की शिकायत हो जाती है या फिर सिंपली थोड़ी बहुत जो खांसी है उसका मसला उसको आ जाता है। इसके अलावा भी मौसम जब तब्दील होता है तो जानवर को मसला आ जाता है, सर्दी की वजह से जानवर को मसला आ जाता है। बाज़ औक़ात होता है कि हम जानवर को ठंडा पानी पिला देते हैं जिसकी वजह से जानवर का जो गला है वहाँ पर सोजिश वगैरह हो जाती है, खराश का मसला बन जाता है, जिससे जानवर को खांसी का मसला आ जाता है। तो ये दोस्तों एक छोटी सी वजह थी, इसके अलावा भी बहुत सारी वजूहात है, लेकिन हम आज इन्हीं पर ही बात करेंगे कि इनका इलाज किस तरह से करना है और क्या करना है। तो दोस्तों एहतियात सबसे पहले जान लेते हैं कि हमने एहतियात क्या करनी है। एहतियात में दोस्तों सबसे पहले नंबर पर तो ये है कि आपने जानवरों को अमोनिया गैस से बचाना है। उसके लिए आप जानवर का जो बाड़ा है उसकी छत के करीब आप सुराख रख सकते हैं जहाँ से अमोनिया गैस बाहर खारिज होती रहती है और थोड़ी बहुत ताज़ा हवा जो है वो अंदर आती रहती है, ताकि जानवर का माहौल जो है, इन्वायरमेंट जो है, उनका मकान जो है वहाँ का माहौल अच्छा रहे, उनके बाड़े का माहौल अच्छा रहे, जिससे उनको कम अज़ कम अमोनिया गैस से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरे नंबर पर दोस्तों आ जाता है कि मौसमी तब्दीलियाँ जो हैं उसकी वजह से मसला आ जाता है। तो आप डेली बेसिस पर हो सके तो जानवर को गुड़ जो है वो ज़रूर खिलाएं। कुछ लोगों का ये सवाल होता है कि जानवर को गुड़ खिलाएं कितना। तो गुड़ जो है वो आप एक जानवर को आधा किलो तक खिला सकते हैं, लेकिन हर बंदे के बजट में ये चीज़ नहीं आती, इसलिए मैं रिकमेंड जो करता हूँ, मतलब एक होता है कि आपने जानवर को गुड़ खिलाना, एक है आपने एहतियाती तौर पर कोई काम करना। तो एहतियाती तौर पर अगर आपने जानवर को गुड़ खिलाना है सर्दी से बचाने के लिए या खांसी से बचाने के लिए, तो उसके लिए बड़ा सिंपल है कि आप जानवर को एक पेशी जो है, एक बड़े जानवर को तकरीबन 150 ग्राम 200 ग्राम की एक पेशी होती है, आप उसको वो खिला दें एक बड़े जानवर को। एक दरमियाने जानवर को आप आधी दे सकते हैं, और एक जो छोटा बच्चा है, कटड़ा, बछड़ा या बकरा, उसको आप चौथा हिस्सा जो है वो दे सकते हैं, यानी कि 50 ग्राम कोशिश करके ज़रूर इस्तेमाल करवाएं। इससे आपका जानवर जो है उसके अंदर इंशाल्लाह सर्दी का कोई मसला नहीं आएगा, सर्दी से जानवर बचा रहेगा। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं कि नॉर्मल जो ठंडा पानी वगैरह अगर जानवर ने पी लिया है या फिर कोई और मसला बनता है तो आपने खांसी के लिए क्या इलाज करना है। तो सबसे पहले नंबर पर मैं रिकमेंड करता हूँ सलाइन लेक्चरी। अगर आपका बजट थोड़ा सा ठीक है और आप चाहते हैं कि फ़ौरन रिज़ल्ट मिल जाए तो आप दो काम और साथ में कर सकते हैं। एक सलाइन लेक्चरी आप दें, उसके साथ आप टाइलोपेन के इंजेक्शन लगा दें या फिर टाइलोसिन की कोई और फार्मूलेशन जो है वो इस्तेमाल करवा दें, और साथ में कोई ना कोई सोजिश वाला इंजेक्शन जो है, यानी कीटोपी हो गया, कीटोप्रोफेन हो गया, कीटोजेक्ट हो गया, इनमें से कोई भी आप इंजेक्शन इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपने एक देसी काम करना है, वो है कि आपने जानवर को कहवा बनाकर पिलाना है। कहवे का क्या करना है, आपने तकरीबन आधा लीटर जो है वो पानी ले लेना है, उसमें आपने कोई 2 चम्मच पत्ती, 1 चम्मच या 2 चम्मच जो चाय वाली पत्ती होती है वो डाल लेनी है,
اور اس میں آپ نے 1 چمچ سونف ڈال لینے ہیں اور اسی کے برابر تقریباً آپ نے ملٹھی جو ہے وہ ڈال لینی ہے۔ اس کو اچھی طرح سے دوستو آپ نے کاٹ لینا ہے۔ کاٹ کے جب آپ کے پاس یہ آدھا بچ جائے، یعنی کہ آدھا کلو یا آدھا لیٹر کا جب 250 ml 250 ملی لیٹر جب بچ جائے گا، تب آپ نے اس کو نیم گرم کر کے جانور کو پلا دینا ہے۔ یہ تقریباً 2 سے 3 دن کریں، انشاءاللہ آپ کے جانور کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے گا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجئے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجئے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ تو دوستو اپنا خیال رکھیے، گھر والوں کا خیال رکھیے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔